गुड मॉर्निंग। गुड मॉर्निंग मैम। गुड मॉर्निंग सर क्या हुआ है आपको? सर। एक्चुअली ये जो बैक पेन है, हाँ। वो पहले एक बार शायद घर जाते वक्त ठीक घर के चौराहे में कॉरिडोर में हाँ। पानी गिरने की वजह से थोड़ा सा ग्राउंड थोड़ा स्लिपरी हो गया था। हम थोड़ा सा पहले दो चले गए तो स्लिप होके गिर गए। स्लिप होके गिरे। हाँ, गिरने के बाद मेरा जस्ट बैक में चोट लगा। अच्छा। तो चोट लगने के बाद हम वो पेन तुरंत नहीं पता नहीं चला, तो वो एटलीस्ट हमको पता चला। कितना साल पहले लगा था आपको? ये 2015 में हमको चोट लगा। उसके बाद वो चोट का दर्द वो धीरे धीरे करके बाय 2016 एक साल बाद हमको बहुत ज़्यादा पेन होने लगा, क्योंकि उसके बीच में पेन हो रहा था पर उतना ज़्यादा नहीं हो रहा था। फिर धीरे धीरे ये पेन बढ़ते गया। अभी 2022 हो गया, ये पेन इतना ज़्यादा हो गया। उसके बीच में हम डॉक्टर भी दिखाएं, ऑर्थोपेडिक डॉक्टर पास गए। उन लोग हमको सजेस्ट किए कि आप कुछ एक्सरसाइज वगैरह है और आप बेटर कोई फिजियोथेरेपी के पास जाइए, उनको कंसल्ट कीजिए, उनको कुछ एक्सरसाइज वगैरह है वो कर लीजिए। तो हम डॉक्टर को भी दिखाएं, हाँ एक्सरे वगैरह सब कराएं। उसके बाद फिजियोथेरेपी के पास गए, मैं दवाई वो लोग सारा मेडिसिन भी दिया, फिजियोथेरेपी पास कुछ एक्सरसाइज वगैरह दिए, उसमें से भी कवर अप नहीं हुआ। वो पेन इतना ज्यादा बढ़ गया। कहाँ पर पेन हुआ था? खड़े हो जाइए। ठीक, ऐसे जगह में क्या? थोड़ा सा ऊपर में से अच्छा। ये यानी ये लेफ्ट ये L3 L4 L5 व्यूअर्स, इनका L3 L4 में पेन रहता है और फ्रंट बेंड होते वक्त आपको बहुत पेन होता है। फ्रंट बेंड भी नहीं हो पा रहे। यानी ये जो गिरे थे 2015 मैंने 2015 में वो गिरे थे। 2015 में गिरने के बाद 2022 में जो है इनको फील हो रहा है। तब पेन तो हो रहा था लेकिन इतना नहीं पेन हो रहा था, लेकिन ग्रेजुअली पेन बढ़ता गया। वैसे आप क्या काम करते हैं? सर एज अ प्रोफेशन हम टीचिंग करते हैं। टीचिंग करते हैं। तब तो आपका एक ही जगह बैठे रहना होता है। नहीं, बैठना नहीं होता सर। हम लोग को मतलब मैंने सुबह से लेके टिल आफ्टरनून खड़े रहना पड़ता है। खड़े रहना पड़ता है। जब ऑफ रहता है वो स्टाफ रूम में आके बैठ सकते थे, हार्डली 40 मिनट बैठते हैं, वरना एक पीरियड अगर ऑफ रहा 40 मिनट, अदरवाइज इंटायर होल डे खड़े रहना है, क्लासेस करना है। चेयर वगैरह फ्रंट बेंड आपको ज्यादा होना नहीं पड़ता। नहीं, उस पे कांस्टेंट स्ट्रेट रहना है, बस बोर्ड वर्क चलता है, फिर खड़ा रहना है, फिर टीचिंग करना है, बस चेयर नहीं मिलता है, वो खड़े रहना ही है बस। तो व्यूअर्स, मैं कायरोप्रैक्टर विप्लव कुमार, फिलहाल मैं आसनसोल में हूँ और इनका जो केस हिस्ट्री व्यूअर्स आप सुने, और इनको ये प्रॉब्लम है 2015 में इनको हुआ था और 2022 में इनको जो है ये पेन ज़्यादा इनको पता लगने लगा, जिसकी वजह से ये आप मेरे को कहाँ से देखें? हम आपको सर आपका मतलब एक दिन जैसे इवनिंग टाइम में बैठे हुए थे, लेजर टाइम था, तो हम उसको बोलते थे ठीक है बैक पेन हो रहा था कुछ वगैरह, डॉक्टर्स लोग का कुछ हम इवेंट्स सर्च कर रहे थे। तो फिर हम देखे थे कुछ फॉरेन कंट्रीज में वगैरह ये चिरोपैथिक का ट्रीटमेंट चल रहा था। तो कुछ ओडिशा में आपका तो आप लोग का मैंने इनका पेन की वजह से आप लोग में काफी प्रॉब्लम होता होगा कोई भी काम करते वक्त। बहुत पेन होता है। ठीक है, ओके, मैं कोशिश करता हूँ। जहाँ जहाँ मैं दबाऊँ पेन हो रहा है, ये सब पेन हो रहा है, ये सब पेन हो रहा है, जोर से ये पेन हो रहा है, पेन हो रहा है, ये सब, ये सब। व्यूअर्स, पहले मैं इनका क्या स्टिमुलेट करूंगा, फिर एडजस्टमेंट करूंगा। सीधा लेट जाइए। हाँ, और नीचे चले जाइए बस।
लूज लूज मैडम दोनों पैर पर पकड़ना हाथ दबा जोर से लंबा सांस लीजिए छोड़िए अब गर्दन को मूव कीजिए साइड टू साइड फ्री है अब पेट इसको लूज लूज रखिए लूज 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 शाबाश घुमाइए लंबा सांस छोड़िए और इधर छोड़िए और इधर देखिए आप पेन बोलिए पेन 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 यहाँ पेन यहाँ पेन लंबा सांस वैसे पेन है ना हल्का थोड़ा सा हल्का लंबा सांस ठीक है पेन होने से बताइए वैसे पेन है अच्छा यहाँ पर पेन अभी फिलहाल पेन नहीं हुए ना तो उसकी पेन होने से पता चलता है पेन बहुत सबसे ज़्यादा पेन तो वही होता है अच्छा ठीक है सबसे ज़्यादा पेन ये पोस्टर से यहाँ से लेके यहाँ तक ये इसी की वजह से होता है। हाँ जैसे कि हम लोग देख रहे हैं इनका लंबर एरिया में जिसको बोलते हैं हम लोग L4 और L5 एरिया में उनका जरा सा स्वेलिंग दिख रहा है थोड़ा सा फूला हुआ है इसलिए ठीक है व्यूअर्स का लेग लेंथ जो हम देख रहे हैं फिलहाल जरा सा 19-20 है। राइट साइड जो लेग उनका जरा सा स्मॉल है लेफ्ट साइड से।
मेरे को एडजस्ट करना है। मैडम थोड़ा सा पैर उठाइए, आप हो जाइए, लंबा सांस, बस, लंबा सांस, बस। आप भी मेरे और आ जाइए, इधर आ जाइए, इधर माथा कीजिए, किनारे में आ जाइए, आ जाइए, बस मैडम आइए, इधर आ जाइए और आ जाइए। हाँ बस ये पैर पकड़ेंगे इधर थोड़ा सा, ऐसे, हाँ बस बस, और आ जाइए, शाबाश। लूज रखिए शरीर को, जाने दीजिए, लूज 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 लूज। पकड़े रहिए और आ जाइए, शाबाश। लूज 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 लूज। और ऊपर चली जाइए, ऊपर तरफ, शाबाश। व्यूअर्स जो मैं उनका बताया था, लेग लेंथ अप डाउन है, अभी इनको सेट करना है। आप थोड़ा सा शोल्डर कर लीजिए, बस बस, लंबा सांस, शाबाश, और एक बार लंबा सांस, शाबाश, और एक बार, ओके। सर आपका घुटने में पेन है? नी जॉइंट? नी में कोई पेन? अच्छा उठ के बैठ जाइए। स्ट्रेट बैठिए, लूज लूज, मूव कीजिए, लंबा सांस, छोड़िए, आप खड़े होकर देखिए कैसे में आपको जो जिसमें पेन आता था पेन करके देखिए, वो एक्टिविटी करके देखिए। स्ट्रेट जंपिंग करके देखिए, कैसे लग रहा है? फ्री लग रहा है? फ्री है।
थोड़ा सा हल्का थोड़ा सा 100 में कितना बोलेंगे? 70, 60, 70, 50? 80। 80% आपको रिलीफ मिला। और एक स्ट्रेचिंग करता हूँ, आपको 100% मैं पहुँचाता हूँ। दोनों कैसे कर डॉक्टर? नहीं, दूर दूर। सर ऐसे ट्विस्ट करके पकड़िए ऐसे। बस अब दबा के पकड़। अब मेरे और पूरा शरीर का वेट छोड़ दीजिए, दबा के रखिएगा नीचे मैडम। पकड़े रहिए, छोड़ दीजिए, हो गया मैडम। चल के देखिए। बेंड कीजिए, भारी ऐसे उठाने का नहीं, भारी अभी तो उठाना नहीं है उनको। नहीं, ऐसे उठाते हैं। चलिए, सांस। उधर चले जाइए। हो गया सेट। हाँ, अब बॉडी नहीं है। बॉडी स्टेबल एक जगह, पैर के लिए अच्छा, इधर मार। बस ठीक है, ऐसे लगना। राइट लेफ्ट में मतलब हड्डी में लगा है, हड्डी में दबाइए। हम हर तरीके से पकड़ना तो स्लिप हो जाएगा पूरा। लंबा सांस। रेडी? लंबा सांस। सर लीजिए, सर लीजिए, सर लीजिए, बस। थोड़ा सा उसमें टर्न करो, पकड़ो ठीक से, ऐसे सांस ले। हाँ, लंबा सांस। बस बस, थोड़ा सा ओके, ऊपर कर दो, ये को पकड़ लीजिए आप। सर, लंबा सांस। लंबा सांस। अब देखिए, उठ जाइए, पूरा उठ जाइए, साइड साइड करके उठ जाइए, उठ जाइए। शाबाश। अब देखिए, ऐसे ऐसे जैसे हमने एक्सरसाइज करने बोला आपको, ऐसे एक्सरसाइज करके देखिए। अब पेन आ रहा है? पेन अब 70 में बोलेंगे। नाउ आई कैन से अप्रॉक्सीमेटली 90 तक रिलीफ मिल गया। 70 to 90 में आपका वो चीज के दर्द जो अभी कह रहा था ना, हाँ यहाँ इस जगह पे, हाँ हाँ, वो अभी ऑलमोस्ट लग ही नहीं रहा है। और नहीं लग वो रहा। एक मतलब कवर अप हो गया 90, बट जस्ट अच्छा, आप ना ऐसे के बराबर है। आप ऐसे काम कीजिए, ऐसे पैर को ऐसे उठाना है, हाँ, ऐसे पेट में लगाना है। शाबाश। फिर दोनों पैर को, हाँ, अरे वाह। इसमें अब देखिए, और फिर वैसे ड्रिल करके देखिए। हो गया, काफ़ी आराम है। ट्विस्ट कीजिए, ट्विस्ट कीजिए, ट्विस्ट, हाँ, शाबाश शाबाश। अब देखिए, अब देखिए, वही ड्रिल कीजिए। आराम हो गया, आराम हो गया। ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट कितना? डन 90। 90%। चलिए बैठिए।
आपको कैसा लग रहा है? ये पहले तो मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि ऐसा कैरोप्रैक्टिक क्या टेक्निक से आपको कभी पहले भी सेट किया गया था? फर्स्ट है। ये फर्स्ट टाइम हुआ। कैसा लग रहा है अभी आपका एडजस्टमेंट करने के बाद? ऑलमोस्ट आराम मिल गया। जो प्रॉब्लम था अब डॉक्टर मैंने 2015 से जो प्रॉब्लम आपका चल रहा था 2022 तक, और हमने पहला सीटिंग दिया 40% था, अब वो 90% तक 90% तक आपका रिलीफ मिल गया। अब कहीं हाथ उठा के देख लीजिए, कोई भी प्रॉब्लम ना। एक्चुअली क्या है, आपका बॉडी पूरा स्टीफ था। मैंने स्टीफनेस का जो कंप्रेशन था ना वो सब निकाल दिया, जिसकी वजह से आपको रिलीफ मिल गया। अब क्या बोलना चाहेंगे, जो मेडिसिन इतना दिन खाते थे आप? मेडिसिन नहीं, हम मेडिसिन टैबलेट वगैरह कुछ नहीं खाते। अवॉइड करते हैं। मेडिसिन टैबलेट डॉक्टर जो आपको 2015 से उतना मेडिसिन लिए मेडिसिन लिए ही नहीं, खाए नहीं। तो आप क्या मेरे व्यूअर्स को क्या बोलना चाहेंगे, क्या मेडिसिन से आराम से जाता है? हम सजेस्ट करेंगे नो मेडिसिन। मेडिसिन अवॉइड करो। ये ट्रीटमेंट इफ यू गो, ये सबसे बेस्ट है। मेडिसिन भी अगर जो बहुत सारा मेडिसिन लेके जो नहीं चाहता है खाने के लिए, फिर भी मजबूर है खाने के लिए, वो दर्द नहीं सह पा रहा, फिर भी हमको मेडिसिन चाहिए वो दर्द हटाने के लिए। सो हर चीज का उपाय मेडिसिन नहीं होता है, कुछ ऐसा है जिसमें हम लोग ये सिस्टमेटिक पूर्वजों ने हमने किया। पहले का जो सब चलता था वो अभी फिर पहले के इंसान लोग ऐसे ही करके ठीक होता था। नेचर की तरफ हाँ, हम लोग आ रहे हैं वापस। बहुत जो धन्यवाद। पहले जैसा था वैसी एक्चुअली ऐसे ही चल रहा था, धीरे धीरे तो सब ऐसा होने लगा, फिर मेडिसिन का थ्रू से इंसान लोग रिकवर कर रहे हैं। बट जितना दूर आपको पता चल रहा है सारा चीज मेडिसिन से रिकवर नहीं हो पा रहा है। ठीक है, अभी मैं आपको बैठने का पोस्चर और स्लीपिंग पोस्चर, और आप जो टीचर है किस ढंग से खड़े होकर के आप बच्चे को पढ़ाएंगे, एक खड़े होने का पोस्चर, सब कुछ मैं आपको अभी सिखा दूंगा। व्यूअर्स, और एक चीज मैं बताना चाहता हूँ, मेरे को काफी सारे व्यूअर्स मेरे को मेल करते हैं कि सर आप जब एडजस्टमेंट करते हैं तो बहुत जो कि कायरोप्रैक्टर लोग एडजस्ट करते हैं उनका कटके का आवाज निकलता है, घट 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 करके बहुत कुछ आवाज। तो व्यूअर्स, मैं ये बोलना चाहता हूँ कि आवाज इम्पोर्टेंट नहीं है। आवाज सुनना है तो उसके लिए कोई भी बाजा बजाया जा सकता है आवाज निकालने के लिए, लेकिन पेशेंट के मुंह में हंसी आना बहुत जरूरी है, वो खुशी होना बहुत जरूरी है। ये चीज मैं इम्पोर्टेंट लगता हूँ ट्रीटमेंट की तरफ से, और मैं आवाज के ऊपर नहीं देता। जब अभी देखिए व्यूअर्स की आपके सामने वो बोल रहे थे 2015 से वो सफर कर रहे थे ट्रेन से, और अभी जो उनको काफी आराम मिला, नियर अबाउट 90%, यानी इतना पुराना होने 7-8 साल का पुराना केस जो है एक ही सीटिंग में उनको आराम मिला। तो इसमें उनको क्या सर कटके का आवाज निकल रहा था जब आपको मैं कर रहा था? अभी बीच में तो निकल रहा कि नहीं है, हाँ। नहीं हो रहा था। उधर सर इधर आप फोड़े ये गर्दन का, ये भी आवाज आया। फिर ये जो बोन के इधर में थोड़ा सा आप जो किए ऐसे का ट्विस्ट, उसमें भी मेरा कट आया, जैसे आया तुरंत हमको ऐसा लगा कि हमको रिलीफ मिला। और आपका फिर जब आप लेग साइड में किए, यहाँ भी कट से जब किए बॉडी मेरा आप टेस्ट किए तो पूरा बॉडी वगैरह ट्विस्ट हो रहा था। जब आप फिर सेकंड टाइम किए मतलब फिर बॉडी बहुत स्टेबल रहा, लेग मेरा ट्विस्ट हो रहा था। मतलब ये जब फूटा तभी हमको पता चल गया कि हाँ ऐसे नहीं। यानी पेशेंट को आराम मिलने से मतलब है, कटके का आवाज जरूरी नहीं है कि बहुत जोर से आवाज निकले और सब व्यूअर्स उनको सुने। आवाज ऐसे नहीं कि फूट रहा था हड्डी, वो हड्डी शायद भले नहीं सुने लेकिन हड्डी फूट रहा था। हमको पेशेंट को पता चल रहा है कि हड्डी फूट रहा है, हमको रिलीफ हो रहा है कि हड्डी। थैंक यू। ओके। थैंक यू सर।